वाह, मुझे सुबह सुबह पेप्सी मिल गया। मुझे पेप्सी को देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। पेप्सी को खोलने के लिए मुझे कोई तो दिमाग लगाना ही पड़ेगा, जो यही दिमाग मेरे पास बहुत कम है। शायद लग रहा है ये मेरा दिमाग हो जाएगा सक्सेसफुल। पेप्सी को इस पिलर में बांध देते हैं और डॉल को मैं अपना गाड़ी में बांध दूंगा। बच्चों, जल्दी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो। मुझे लग रहा है ये बहुत आसान काम है। फटाफट इसको बांध देता हूँ। चलो अब गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। ओह, मेरा गाड़ी पे बहुत लोड पड़ रहा है, गाड़ी नहीं टान पा रही है। इस पेप्सी के लिए मैं अपना जान भी दे सकता हूँ। ये अबे रुको, क्या कर रही हो? इस पेप्सी को मैं तुम्हें निकाल के दूंगा। ओहो, ये दिमाग मुझे पहले लगाना चाहिए। ये देखो, सबसे आसान काम था। अब तुम आसानी से पी सकती हो ना। मदद करने के लिए धन्यवाद।